हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको डिक्टेशन दे रहा हूँ। पहले एक लीगल मैटर की जो है 100 वर्ड्स पर मिनट पर, और लीगल मैटर एक्सरसाइज है 31। ये 6 मिनट की डिक्टेशन है। इस डिक्टेशन के बाद में मैंने आउटलाइंस दी हैं इसी एक्सरसाइज की। आप पहले डिक्टेशन कीजिए, आप ट्रांसक्राइब करिए, उसके बाद जो है आपने आउटलाइंस देखनी है, और आउटलाइंस की फिर आप प्रैक्टिस करिए अच्छी तरह से और रीराइट करिएगा पैसेज को। और इसमें जो आउटलाइंस दी हैं मैंने 400 वर्ड्स तक दी हैं, बाकी आप मैनेज कर लीजिए। जैसे मैंने लास्ट वीडियो में कहा था आपसे, जो सिमिलर एक्सरसाइज है 80 वर्ड्स पर मिनट पर, सेम आउटलाइन मैंने इसमें दी हैं आपको। और जब आप इसमें कंफर्टेबल हो जाएं तो इसकी स्पीड इंक्रीज करके भी लिख सकते हैं, वो चॉइस आपके ऊपर है। और मुझे उम्मीद है कि आपको हेल्प करेगी आपकी एफिशिएंसी बनाने में। लीगल मैटर्स को ज़्यादा डिफ़िकल्ट मत समझिए। डिफ़िकल्ट वो होता है जिसको हम जिस पर हम मेहनत नहीं करते। अगर हम मेहनत करेंगे तो हर चीज़ हमारे लिए आस्ता आस्ता आसान हो जाती है। आप जिस भी स्पीड पर होंगे, आप सोच के देखिए, जिस दिन आपने PBTD शुरू किया होगा और आज जिस भी स्पीड पर हैं आप, तो वो आप पहुँचे इसलिए हैं क्योंकि आपने उसमें टाइम दिया है, अपनी मेहनत दी है। ऐसे ही पॉजिटिव सोचिए कि अगर आप वहाँ से यहाँ पहुँच गए हैं तो यहाँ से आप आगे भी जा सकते हैं। जितना पॉजिटिव सोचेंगे उतनी आपकी एनर्जी मेंटेन रहेगी, उतना आप हार्ड वर्क ज़्यादा करेंगे और उसका रिजल्ट भी अकॉर्डिंगली आपके सामने आएगा। आपने देखा होगा, आपके सामने कई एग्जाम्पल हैं, जो भी मेहनत करते हैं उनको ज़रूर सक्सेस मिलती है। हाँ, समय अलग हो सकता है किसी के लिए, तो अपने एफर्ट्स को कंटिन्यू करके रखिए, अच्छी तरह से करिए। दैट्स ऑल। अब मैं शुरू करता हूँ डिक्टेशन। थैंक यू। प्लीज गेट रेडी फॉर ए डिक्टेशन ऑफ एक्सरसाइज नंबर 31 फ्रॉम द लीगल मटेरियल। 5 सेकेंड्स। स्टार्ट। द पेटिशनर इज प्रेइंग फॉर द क्वैशिंग ऑफ द लेटर्स डेटेड 3/2/2009 एंड 5/2/2009 whereby the Delhi Development Authority informed the petitioner that its tender had been rejected and they had decided to recall the tender. Stop. The petitioner is aggrieved by the fact that despite its price bid being the lowest for the project, the same was rejected, and that too at a belated stage and without assigning any reasons. Stop. Alleging malafides on part of the respondents, the petitioner seeks a direction from this court that the turnkey project in question be awarded to the petitioner, and also that an independent agency be asked to investigate the matter. Stop. Before we go into the questions that arise for consideration, an examination of the facts of the case is necessary. Stop. On 24/6/2007, the DDA, through a notice published in the Hindustan Times, invited expression of interest from interested agencies in respect of DDA's project of constructing 50,000 multi-storied houses in the next 5 years using fast mode of construction like prefab construction technologies on turnkey basis. Stop. It was also indicated that the job shall comprise of planning, designing and construction of houses with specified services, and that the technology to be used shall be fast and cost effective and shall conform to NBC of India and relevant BIS codes. Stop. The expression of interest was invited from those agencies who wished to participate in designing tendering process for first lot of 10,000 houses per year for next 5 years to be constructed primarily in Narela, Rohini
Dwarka or any suitable place in Delhi. Stop. Era Infra Engineering Limited, the petitioner herein expressed its interest in the turnkey project through its letter of 31-7-2007. Stop. Along with the said letter, the petitioner also enclosed literature of prefab construction technology. Stop. DDA shortlisted the petitioner along with others and requested them to make a presentation on 1-9-2007 regarding the technology that they were going to use. Stop. The presentation was to cover inter alia the aspect of suitability of technology for low cost housing in seismic zone. Stop. DDA informed all the shortlisted contractors, including the petitioner herein, to submit their bids. Stop. The envelope containing earnest money and bids shall be submitted simultaneously on due date. Stop. Only technical bid shall be opened on the due date, whereas financial bid shall be kept sealed. Stop. Later on, a date shall be fixed for opening of the financial bid and bid of only those contractors whose technical bids are found acceptable by the technical board. Stop. Those bidders whose technical bids are found acceptable would be asked to submit revised financial bid plus or minus over the previous bid they had already quoted in the envelope, that is financial bid. Stop. The contractors may be asked to revise their specifications or modify their tendered documents, and accordingly they would be asked to quote their revised rates. Stop. On the date fixed for the opening of the financial bid, both the envelope shall be opened before the bidders who would be present on the date of opening of the financial bid. Stop. 4 pre-bid meetings were held in the office of the chief engineer, wherein the contractors could seek clarifications regarding the NIT. Stop. The last date for submission of bids was 21-7-2008. The petitioner submitted its bid on the same date and the technical bids were opened. Stop. The technical evaluation committee held a meeting to discuss the various issues regarding the technology to be used in the turnkey project. Stop. ओके अब हम देखते हैं आउटलाइंस इसी लीगल का जो 31 की डिक्टेशन अभी आपने लिखी है इसकी आउटलाइन देखिए और आउटलाइन मैं वो रिपीट नहीं करूँगा जो मैंने पहली वाली वीडियो में दी थी वो आप उसको भी देख लें आउटलाइन वहाँ भी मिलेंगी आपको इसलिए मैं उनको रिपीट नहीं कर रहा उन वर्ड्स को शुरू कर रहा हूँ मैं यहाँ से प्रेइंग जब हम प्रेइंग लिखते हैं तो वी नीड टू बी केयरफुल के प्रे का भी ए लगाएं और इंग भी डॉट जरूर लगाएं उसके बाद है डेवलपमेंट अथॉरिटी दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी आया था तो डेवलपमेंट को आप टीएच से काट सकते हो अथॉरिटी के लिए नॉर्मली हम टीएच से काटते हैं नेक्स्ट इज एग्रीव्ड एग्रीव्ड में एजीआर होगा नेचुरली फर्स्ट प्लेस पे लिखेंगे आप इसको एग्रीव्ड तो वी को या तो हाफ कर सकें केयरफुली तो अच्छी बात है नहीं तो आप वी को काट लीजिए दैट विल शो यू कि ये एग्रीव्ड है पास्ट में है नेक्स्ट आउटलाइन मैंने दी है बाय द फैक्ट दैट कोशिश करिए द फैक्ट दैट या बाय द फैक्ट दैट जहां भी आता है नीचे आप उसको एक्ट दैट करके करेंगे तो बाय द फैक्ट दैट पढ़ेंगे इसको नेक्स्ट है बिड बिड को आपने बी और डी क्लियर लिखना है और हो सके तो जरूर डॉट भी नीचे लगाइए और उसके बाद है लोएस्ट लोएस्ट में को भी अगर आपने प्लेस प्रॉपर नहीं किया अगर आपने नीचे कर दिया थ्रू द लाइन किया तो लीस्ट हो जाएगा अबव द लाइन करेंगे तो लास्ट हो जाएगा तो लोएस्ट को आपने ऑन द लाइन लिखना है और ओ के बाद एक दूसरा वावल है ओवेस्ट तो आपको
ओ के वाउल के साथ एक टिक भी देना है। उसके बाद मैंने आउटलाइन दी है विदाउट की, अगर आप अडॉप्ट कर सकें, क्योंकि विदाउट का कन्फ्यूजन दैट के साथ नॉर्मली होता है, तो ये आप चाहें तो अडॉप्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट इज मेलाफाइड्स। मेलाफाइड इज ए लैटिन फ्रेस। मेलाफाइड बोलते हैं किसी रॉन्ग इंटेंशन। तो ये दो वर्ड होते हैं और एम और एफ दोनों स्मॉल आएंगे, दो वर्ड होंगे और आउटलाइन मैंने इकट्ठी की है मेलाफाइड्स। हो सकता है आपने पहले भी मैगजीन में देखी हो, इट्स अ कॉमन वर्ड मेलाफाइड। नेक्स्ट है कि अगर ऑन द पार्ट ऑफ द आएगा तो वो अलग से लिखा जाएगा, लेकिन यहाँ वर्ड है ऑन पार्ट ऑफ द, तो ऑन अलग लिखना है आपने और पार्ट ऑफ द, पार्ट के साथ एफ की हुक, पार्ट ऑफ द। नेक्स्ट जो आउटलाइन है वो है टर्न की, टर्न की, तो टर्न करके और की उसके साथ जोड़ना है। टर्न की प्रोजेक्ट है, टर्न की आपने देखा होगा जो टेंडर दिए जाते हैं, ज्यादातर टर्न की प्रोजेक्ट होते हैं जिसमें सभी काम पार्टी करेगी, सभी काम उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, टर्न की प्रोजेक्ट होते हैं। नेक्स्ट वर्ड है इन्वेस्टिगेट। इन्वेस्टिगेट में आपको जी हाफ करके डॉट दे दें तो बहुत अच्छी बात है, और इन्वेस्ट हो तो उसकी आउटलाइन मैंने नेक्स्ट दी है इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट हो तो आपने इन्वेस्टमेंट की आउटलाइन नेक्स्ट है, और अगर इन्वेस्टेड हो तो आप टी को हाफ लिख सकते हैं या टी को काट सकते हैं, दोनों में से कन्वीनियंट काटने का होता है और आपको कन्फ्यूजन नहीं होता। नेक्स्ट जो है वो है फैक्ट्स ऑफ द केस। ये फैक्ट्स ऑफ द केस को आप ज्वाइन करके लिख सकते हैं। उसके बाद है पब्लिश्ड, वर्ड है पब्लिश्ड, और पब्लिश और पब्लिश्ड आउटलाइन दोनों एक जैसी हैं, लेकिन पब्लिश में आप पी और बी लिखिए, और पब्लिश्ड जब हो तो पी बी लिख के उसको काट दीजिए, दैट विल हेल्प यू टू आइडेंटिफाई कि ये पास्ट में है। नेक्स्ट देखिए आउटलाइन हिंदुस्तान टाइम्स। अब हिंदुस्तान टाइम्स एक प्रॉपर नाम है किसी का और प्रॉपर नाउन है, तो इसके नीचे डबल टिक जरूर लगाइएगा, ये मेरी सजेशन है आपको, और आप चाहें तो इसको आप एच टी करके भी लिख सकते हैं, लेकिन जब आप ट्रांसक्राइब करेंगे तो आपको हिंदुस्तान टाइम्स पूरा लिखना पड़ेगा, ये ध्यान करिएगा। और नॉर्मली ऐसी जिनकी अब्रीविएशंस ईजी होती हैं, इनकी बेस्ट वे है कि आप एच टी लिख के डॉट डॉट दे दीजिए। डॉट डॉट का मतलब है कि आपको पूरा लिखना है, और विदाउट डॉट होगा तो आप एच टी एक वर्ड एच टी करके लिख सकते हैं। तो जो भी एब्रीविएशन अगर आप समझते हैं इजी, आरबीआई किसी ने बोला या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बोला, तो जब आरबीआई बोलेंगे तो उसमें डॉट नहीं आएगा, जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बोलेंगे तो आरबीआई लिख के आप डॉट डॉट दे दीजिए, दैट विल सिग्निफाई कि मुझे एक्सप्लेन करना है इसको पूरा। नेक्स्ट वर्ड है एक्सप्रेशन, देख लीजिए, और अगर एक्सप्रेस की आउटलाइन कोई एक्स को डबल करके करते हैं तो उसके लिए एक्सप्रेशन वो भी है, ऑल्टरनेट दिया है मैंने। नेक्स्ट है मल्टी स्टोरीड, देख रहे हैं मल्टी एल हाफ मल्टी स्टोरीड। उसके वर्ड है बाद है प्री फैब। प्री फैब में भी आपको प्री में डॉट जरूर दीजिए, और फैब में अगर वॉवल लगा देंगे तो आप इजीली पहचान जाएंगे और आपको ट्रांसक्रिप्शन करने में एनर्जी ज़्यादा नहीं लगानी पड़ेगी। प्री फैब और टेक्नोलॉजीज आया वर्ड, वो भी मैंने दे दिया, वैसे तो ईजी है। नेक्स्ट एक वर्ड आया है कन्फॉर्म, कन्फर्म नहीं कन्फॉर्म, कन्फॉर्म मीन्स किसी के साथ कंप्लायंस जैसे हो कन्फॉर्म, तो कन्फॉर्म जब भी लिखें आप ओ जरूर लगाइएगा। और उसके बाद है विश्ड, जब विश होता है तो एस एच को हम थ्रू द लाइन लिखते हैं विश, जब विश्ड होगा तो आप आधा नहीं कर पाएंगे उसको, तो आप उसको काट सकते हैं, ठीक है। उसके बाद वर्ड आए हैं नरेला रोहिणी द्वारका। अब ये वर्ड ऐसे आ जाते हैं बीच बीच में, तो कोई घबराने की बात नहीं है, या तो आप इंग्लिश में लिखिए जल्दी जल्दी, एन करके कुछ भी लिख दीजिए, आर करके आर ओ एच कर दीजिए, द्वारका लिख दीजिए, जैसे भी आप लिख सकें, दैट इज वन ऑप्शन। और अगर आपकी आउटलाइन बनाने की प्रैक्टिस है तो जैसे ही नरेला बोला एन आर, आप एन आर और एल कर दीजिए। रोहिणी मैंने आउटलाइन दिखाई है, किसी तरह भी लिख सकते हैं, चाहे वो आउटलाइन लिखे, चाहे वो इंग्लिश में लिखिए, चाहे हिंदी में लिखिए, चॉइस है, कुछ मना नहीं होती,
और द्वारका की भी मैंने बताया है। तो ये आउटलाइन 100% करेक्ट ना भी हो तो उसकी कभी चिंता मत करिएगा, यू शुड बी एबल टू ट्रांसक्राइब द वर्ड्स करेक्टली, दैट इज द रिक्वायरमेंट।